कपकपाती ठंड में अगर एक कप कॉफ़ी मिल जाए तो ठंड का मज़ा दोबाला हो जाए। कॉफ़ी पीना तो सबको पसंद है, लेकिन कॉफ़ी बनाना और घंटों फेंटना किसी को भी पसंद नहीं। आज की रेसिपी उन सब के लिए बहुत ख़ास और मज़ेदार होने वाली है जो कॉफ़ी के शौकीन हैं। कॉफ़ी बनाएं और टेंशन फ्री हो जाएं और हफ्तों इस्तेमाल करें। रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा क्रीमी और फ्रोदी कॉफ़ी बनाकर हम तैयार करेंगे। एक दफ़ा कॉफ़ी बनाएं और कंटेनर में भर के ढक्कन लगाएं और इसे फ्रिज में रख दें। और जब आपका दिल करे कॉफ़ी पीने को, जल्दी से दूध को बॉयल करें, इसके अंदर कॉफ़ी डाल के मिक्स करें और भरपूर तरीके से इंजॉय करें। डिटेल में वीडियो देखने के लिए ब्लू पेन किचन विजिट कीजिए या फिर दिए गए लिंक पे क्लिक करके भी आप ये वीडियो देख सकते हैं। आप रखिएगा बहुत सा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।